Good morning, students. Welcome back to our next class. We were reading chapter 5 of class 7th English. I, Shweta Somra, am your English teacher, and today we will read part 3rd of this chapter, which is quality. So we were reading chapter 5, which is quality, and this is written by John Galsworthy. Okay, so this person is the narrator or the author of the story, and it is an abridged story and simplified one. Abridged matlab bade novel ka ek chota aapko story ke roop mein present kiya hua hai. Theek hai? Content same hai, but it is a bit short so that you can read it easily. ये एक नॉवल का पार्ट है बेटा, और ये काफ़ी बड़ा नॉवल था. इसको शॉर्ट और सिंप्लीफाइड वे में आपको एक स्टोरी के रूप में प्रेजेंट किया गया है. ठीक है, क्वालिटी जैसा कि मैंने लास्ट टू पार्ट्स में आपको बताया था, क्वालिटी एक स्टैंडर्ड है. ठीक है, एक मानक है जिसका ऊपर और नीचे का पार्ट, जैसे गुड और बैड यू कैन से, वो हम डिफाइन करते हैं. ठीक है, सो इन दिस चैप्टर वी वर टॉकिंग अबाउट द क्वालिटी of the handmade thing. ठीक है, हाथ से कोई बनी हुई चीज़ की क्वालिटी की बात हो रही है, और वो क्या है. In this chapter it is the shoes or the boots which are made by leather and they are also made by the hands of the shoemaker. No machineries, no industries or big things are required to make that shoe. Okay, only and only the effort and the work of the शूमेकर इज़ रिक्वायर्ड टू डू ऑल दीज थिंग्स. ठीक है, तो जो शूमेकर थे वो मिस्टर गेस्लर थे. कहाँ से थे? जर्मनी से थे. जर्मनी से वो लंदन आए अपना बिजनेस करने के लिए, अपने शू की शॉप चलाने के लिए. ठीक है, और लंदन की एक बहुत ही पॉश और बहुत रिच क्लास, हाई क्लास सोसाइटी की फैशन स्ट्रीट के अलग एक अंदर उसके गली में उनकी छोटी सी दुकान थी शूज़ की. ठीक है, और वो दुकान बहुत सिंपल शॉप थी, कोई उसमें बहुत बड़े बड़े होर्डिंग्स, बैनर्स, लाइट्स कुछ भी नहीं था, सिर्फ एक सिंपल साइन बोर्ड था. इट वॉज गेस्लर ब्रदर्स, और उसमें ऐसा कुछ मेंशन नहीं था कि ये शू की शॉप है. वो कैसे पता चल रहा था? साइड वाली विंडो में 2 to 3 पेयर्स शूज़ के रखे हुए थे, बस इससे पता चल रहा था कि ये जो शॉप है गेस्लर ब्रदर्स, ये किसकी है? बूट्स की शॉप है. Okay, so Gessler brothers, they belonged basically from Germany and then they shifted to London for their business of the shoes. They purchased a shop which was in the fashionable high street of London, in the by street. Okay, and they had only a simple signboard, nothing else, no tantrums, no pomp and show, only a simple signboard carrying a name of Gessler brothers, and nothing else was written other than that it could define that it is a shoe shop. How do we come to know that it is a shoe shop? Because the window close by was having a pair of shoes. 2 to 3 pair of shoes were displayed in the window, and that is how we used to come to know about the shop, that this is a shoe shop. So they were very hardworking, very devoted person towards their work. They were two brothers, and in this chapter John Galsworthy, who is the narrator of the story, he will explain each and everything about the Gessler brothers, and he will also talk about the hardships or the efforts which they put into their own work. All right, but how they are being affected badly by the industrialization or the big firms which are coming nowadays in competition, okay, to prepare more and more goods. They compromise with the quality. You all know unko kya chahiye? Quality nahi, quantity yes. ज़्यादा से ज़्यादा अमाउंट में उनका प्रोडक्शन होना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में अपनी चीज़ें बेचने के लिए. क्वालिटी चलेगा कुछ भी, लोग क्या है 6 महीने बाद दूसरा खरीद लेंगे, अपने को तो फ़ायदा ही होगा, है ना, तो उसमें कोई इमोशंस नहीं है, कुछ भी नहीं. लेकिन जो गेस्लर ब्रदर्स जो शूज़ बनाते हैं एज एन आर्टिस्ट, वो जो शूज़ है इट लास्ट टेरिबली लॉन्ग. वो इतना लंबा चलते थे बेटा, आप सोच भी नहीं सकते, 2 साल 3 साल. ठीक है, और उनके जो फादर हैं जॉन गैल्सवर्दी के, वो भी अपने शूज़ भी उस शॉप से बनाते थे. तो आप एक चीज़ मान के चलो, अगर उनके फादर उस शॉप से शूज़ बनाते थे और आज जॉन गैल्सवर्दी भी वहीं से शूज़ बना रहे हैं, मतलब कुछ ना कुछ बात तो है कि नहीं.
अगर वो अच्छे नहीं होते, अगर उनका मैन्युफैक्चरिंग या प्रोडक्ट या कोई भी चीज़ अच्छी नहीं होती, तो क्या जॉन गैल्सवर्दी दोबारा मुड़ के जाते उस शॉप पे? आप लोग भी अपने आप पे एक एग्जांपल लेके देख लो, कहीं से भी आप कोई चीज़ ख़रीदते हो एंड इफ़ यू फाइंड दैट यू गॉट चीटेड, अगर आपको लगता है कि आपके साथ धोखा हुआ है, आपको जो चीज़ चाहिए थी एक्चुअली में वैसी नहीं देके उससे थोड़ी इन्फीरियर क्वालिटी मिली है ना, तो आप मुड़ के जाओगे दोबारा उस शॉप पे? नेवर, यू आर नॉट गोइंग टू गो बैक एंड विजिट दैट शॉप अगेन. ओके, बट गेस्लर ब्रदर्स, दे वर सो यूनिक इन देयर वर्क एंड दे वर वेरी नाइस ऑल्सो. ठीक है, वो बहुत ही अच्छे थे, बहुत ही मन लगा के काम करते थे और बहुत अपने काम के प्रति बहुत वफादार थे. दे वर वेरी लॉयल टूवर्ड्स देयर वर्क. ओके, वट एवर दे डिड इट विद देयर हार्ट. ठीक है, पैसा कमाने के लिए नहीं, वो थोड़ा बहुत ठीक है अपना अर्निंग लाइवलीहुड चलाने के लिए थोड़ा बहुत अपना लेते थे इंटरेस्ट, बट ऐसा नहीं कि 500 रुपीज़ की चीज़ के वो 50,000 चार्ज करें, ऐसा नहीं था. ओके, जैसा कि आजकल हो रहा है मार्केट्स में, ऐसा नहीं था. जॉन गैल्सवर्दी इसी चीज़ को एक्सप्लेन करेंगे. ठीक है, सो दिस पार्ट ऑफ द स्टोरी इज हार्डशिप्स ऑफ मिस्टर गेस्लर. मिस्टर गेस्लर कौन थे? शू मेकर. ठीक है, एंड व्हाट डू यू मीन बाय द वर्ड हार्डशिप्स बेटा? हार्डशिप्स का क्या मतलब होता है? बहुत बहुत मेहनत करके जो पीड़ा आप फील करते हो, ठीक है, जो ट्रबल्स आप फेस करते हो, हार्डशिप्स आप अपने आप पे लगाओ. व्हेन यू आर वर्किंग हार्ड इन योर एग्जाम्स, यू फॉरगेट ईटिंग, यू फॉरगेट स्लीपिंग, यू फॉरगेट टॉकिंग, यू फॉरगेट प्लेइंग, यू फॉरगेट मीटिंग विद योर फ्रेंड्स, यू फॉरगेट एनी ऑफ द फोन कॉल्स एंड यू आर ओनली स्टडिंग स्टडिंग स्टडिंग. ओके, आपकी बैकबोन में भी दर्द हो रहा है, आपके पूरे शोल्डर्स भी फ्रोज हो गए हैं, फिर भी आप पढ़ रहे हो, हैंड्स में दर्द हो रहा है, यहाँ सर्वाइकल की प्रॉब्लम हो गई, फिर भी पढ़ते जा रहे हो. तो ये होती है हार्डशिप. ठीक है, और इसका आपको रिजल्ट मिलेगा या नहीं मिलेगा? डेफिनेटली मिलेगा, है ना. तो मिस्टर गेस्लर जो थे वो भी बहुत लॉयल थे अपने काम के लिए, बहुत हार्ड वर्किंग थे, और इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे कि वो किस तरह से अपना काम करते थे और कुछ ऐसे इंसिडेंट जो ऑथर या नरेटर ने उनके साथ शेयर किए थे. ठीक है, सो कम अलॉन्ग, वी विल स्टार्ट दिस पार्ट विच इज़ पार्ट 3, हार्डशिप्स ऑफ मिस्टर गेस्लर. ठीक है, कम. फर्स्ट वर्ड इज क्रीक्ड. क्रीक्ड आपको पता है ना बेटा, क्रीक का क्या मतलब होता है? जब हम जैसे कोई मोजड़ी पहनते हैं या कोई जूतियां पहनते हैं या लेदर की कोई चीज़ पहनते हैं, तो जब हम चलते हैं तो उसमें ची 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 ऐसे आवाज़ आती है ना, एक पर्टिकुलर सी आवाज़ आती है ना शूज़ में, वो होती है क्रीकिंग साउंड ऑफ दैट शू. ओके, सो क्रीक्ड हियर मीन्स हाई पिच्ड साउंड व्हेन बीइंग मूव्ड और व्हेन प्रेशर और वेट इज अप्लाइड. ठीक है, उस शू पे या उस बूट पे जब कोई प्रेशर पड़ता है, आप वॉक करते हो, आपका पैर जब ऐसे होता है तो एक क्रीकिंग साउंड आती है. ठीक है, उसको बोलते हैं. नाउ दिस आर द जर्मन एक्सेंट वर्ड्स आई टोल्ड यू. इट इज इट शुडंट हैव क्रीक्ड. इट मींस इट शुडंट हैव क्रीक्ड. एंड दिस वन इज यू गॉट देम वेट बिफोर दे फाउंड देमसेल्व्स. यू गॉट देम वेट बिफोर दे फाउंड देमसेल्व्स. This is what the Mr. Gessler is saying. Now here, the narrator of the story is talking about one incident which he remembered. I cannot forget that day on which I had occasion to say to him. Now the narrator is saying that he cannot forget one day when he visited to the shop of Mr. Gessler and he said something to him. उसको कुछ याद आ रहा है कि एक बार वो उस शॉप पे गए थे और उन्होंने उनको कुछ ऐसी बात कह दी थी. क्या बात कह दी थी? आ जाओ सुनते हैं. मिस्टर गेस्लर, दैट लास्ट पेयर ऑफ बूट्स क्रीक्ड, यू नो. मिस्टर गेस्लर, जो आपने लास्ट टाइम मेरे को शू बना के दिया था या बूट्स बना के दिए थे, वो क्रीकिंग साउंड कर रहे हैं, वो ऐसे चू चू वाली आवाज़ आ रही है उनमें, आपको पता है. और मिस्टर गेस्लर की क्या हालत हुई होगी सुन के. जो बंदा इतने डिवोशन से, इतने एफर्ट से, इतना मन लगा के शूज बनाते हैं, उनके शू में कंप्लेन. अरे बावरी. देखो, ही लुक्ड एट मी. कौन? मिस्टर गेस्लर. ही लुक्ड एट होम द नरेटर. नरेटर की तरफ उन्होंने आश्चर्य से देखा.
फॉर अ टाइम, कुछ पल के लिए, विदाउट रिप्लाइंग, एंड ही डिड नॉट रिप्लाई एनीथिंग. उन्होंने कुछ रिप्लाई नहीं किया, सिर्फ मुड़ के मिस्टर जो नरेटर हैं उनकी तरफ देखा, एज इफ एक्सपेक्टिंग मी टू विदड्रॉ और क्वालिफाई द स्टेटमेंट. उन्होंने क्या सोचा, मिस्टर गेस्लर ने नरेटर की तरफ देखते हुए क्या सोचा, ये सोचा कि या तो ये अपनी बात वापस ले ले, है ना, या फिर उसको कोई मॉडिफाइड ढंग से बोले, मेरे को ये जो बोला ये मुझे तो एक्सेप्टेड नहीं है, क्योंकि मेरा बनाया हुआ जूता तो ऐसा हो ही नहीं सकता, है ना. तो मिस्टर गेस्लर की जो नज़रें थी वो इस तरह की थी कि वो एक्सपेक्ट कर रहे थे, एक्सपेक्ट मीन्स बेटा आशा कर रहे थे नरेटर से कि वो ये बात कैसे बोल गए कि जूते क्रीक कर रहे हैं, ऐसा तो हो ही नहीं सकता, मेरे बनाए हुए शूज़, है ना. तो उन्होंने क्या एक्सपेक्ट किया कि नरेटर अपनी बात को वापस लेके ऐसे बोले, अरे नहीं नहीं मैं तो मजाक कर रहा था, ऐसी कोई बात नहीं है. या तो वो ऐसे बोले, और या फिर ऐसे बोले थोड़ा बहुत कुछ है, एक बार आप चेक कर लो, हो सकता है मुझे ही वहम हो, है ना, या फिर इस बात को मॉडिफाई करके बोले, या तो मना कर दे कि नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं था, मैं गलती बोल रहा था, है कि नहीं. So this is what the shoemaker was expecting from the narrator, that either he withdraw, या तो वो अपना वाक्य या जो कहा है वो वापस ले ले बात, है कि नहीं, और या फिर उसको क्वालिफाई करे, उसको चेंज या मॉडिफाई करके उसके सामने रखे कि इस जूते में थोड़ा बहुत इशू है, एक बार आप प्लीज़ चेक करो, हो सकता है मुझे ही वहम हो रहा हो, है ना, इस तरह से, ताकि उसको एकदम से बुरा ना लगे. Then said, ये एक्सपेक्ट करते हुए उन्होंने क्या बोला, इट शुडंट हैव क्रीक्ड, इट शुडंट हैव क्रीक्ड, इस जूते में ऐसी आवाज नहीं आनी चाहिए थी, ऐसी आवाज तो आनी ही नहीं चाहिए थी, ऐसा मिस्टर गेस्लर ने नरेटर को कहा. इट डिड, आई एम अफ्रेड, नाउ द नरेटर सेड, बिल्कुल आई थी मिस्टर गेस्लर, मुझे इस चीज का बड़ा अफसोस है. ठीक है, नरेटर बोले इसकी आवाज क्रीकिंग आ रही है और मुझे इस चीज का बहुत ही अफसोस है. यू गॉट देम वेट बिफोर दे फाउंड देमसेल्व्स, आपने इन जूतों को कहीं गीला तो नहीं किया था पानी वानी में, है ना. यू गॉट देम वेट बिफोर दे फाउंड देमसेल्व्स, आपने इन जूतों को अगर पानी में गीला कर दिया तो प्रॉब्लम हो सकती है, बिकॉज यू नो लेदर इज समथिंग विच इज टू बी केप्ट वेरी सेफ फ्रॉम वाटर. इफ द लेदर इज एक्सपोज टू वाटर इट बिकम्स अनयूजफुल, ठीक है, वो उस खराब हो जाता है, वो यूजफुल नहीं रहता है. लेदर को जब पानी के एक्सपोजर में लाते हैं या पानी के कॉन्टैक्ट में लाते हैं तो लेदर खराब हो जाता है. तो ये मिस्टर गेस्लर कह रहे हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं कि तुमने इनको गीला कर दिया हो और इसीलिए क्रीकिंग साउंड आ रही हो. द नरेटर थॉट, आई एम नॉट सच अ फूल दैट आई विल वेट माई ओन लेदर शूज फॉर विच आई एम पेइंग सो हाई अमाउंट, है ना. तो नरेटर ने सोचा नहीं नहीं ऐसा तो हो ही नहीं सकता, मैं इतने महंगे जूते खरीद के और क्या उनको गीला करूँगा, मेरे ही शूज का नुकसान करूँगा, है ना. सो ही सेड नो दे वर नॉट वेट, वो गीले नहीं थे बिल्कुल भी. I don't think so, the narrator said. I don't think so, कि वो गीले हुए थे shoes. He said, I haven't ever thought that the shoes would be wet. Okay? And he said कि ऐसा कभी मौका नहीं आया कि मेरे जूते गीले हो गए थे, इस वजह से इनको creaking sound आ रही है. Okay? But still they creaked. लेकिन फिर भी उनमें आ रही थी वो आवाज़. Okay, hunting here means the activity of searching for something. Hunting, as you all know, means शिकार करना, ठीक है, किसी चीज़ को ढूंढना, उसको पकड़ने के लिए, ठीक है. So here the word searching will come to search for something in memory, अपनी कोई बात याद करने के लिए, ठीक है. So hunting here will be the activity of searching for something, अपनी कोई बात याद कर रहे हैं वो, ठीक है. Next is send them back, I will look at them, send them back, I will look at them. I told you this is a German accent English. Okay? So the shoemaker is saying, send them back. I will look at them. Shoes ko wapis bhejna, main unko dekhta hoon. The next is, some boots are bad from birth. If I can do nothing with them, I take them off your bill. Now he said, some boots are bad from birth. If I can do nothing with them, I take them off your bill. ठीक है, कुछ जो शूज़ हैं वो
जन्म से मतलब जिस दिन वो बनते हैं उसी दिन से गड़बड़ हो जाते हैं, उनमें कुछ इश्यूज़ हो जाते हैं, है ना। और अगर ऐसी मुझे कोई चीज़ मिलेगी शूज़ में तो मैं आपके सारे पैसे वापस कर दूंगा, ठीक है। एट दैट ही लोवर्ड हिज आईज एज इफ हंटिंग फॉर मेमोरी ऑफ दोज बूट्स एंड आई फेल सॉरी आई हैड मैंशनड दिस ग्रेव थिंग, ठीक है। अब क्या हुआ, जब नरेटर ने कहा आई डोंट थिंक सो कि शूज गीले हुए थे, ओके, द नरेटर सेड आई डोंट थिंक सो द शूज वर वेट, देन द शू मेकर और मिस्टर गेसलर ही लोअर्ड हिज आईज, उन्होंने अपनी आंखें ऐसे नीचे करके और कुछ सोचा, एज इफ हंटिंग फॉर मेमोरी, वो अपनी याद कर रहे थे, कोई बात सोच रहे थे कि कुछ ऐसा था क्या शूज के साथ, was there any issue while he was making that boot, okay, so he was thinking ki aisa kuch tha ya nahi, and I felt sorry and the narrator Mr. Galsworthy he felt very sorry for all what he said because he found Mr. Gessler sad, he felt sorry he had mentioned this grave thing, unhone bahut hi man hi man sorry feel kiya ki unhone ye baat kyun bol di, उनको नहीं बोलनी चाहिए थी, बिकॉज मिस्टर गेसलर इज़ वेरी लॉयल पर्सन, ही इज़ वेरी लॉयल फॉर हिज वर्क, सी दैट्स वाई ही सेड दैट आई विल रिटर्न योर मनी, इफ द शू इज़ हैविंग सम इश्यू ही विल रिटर्न सम मनी, सी हाउ लॉयल ही वॉज टूवर्ड्स हिज वर्क, है कि नहीं, कितना वफादार था वो अपने काम के लिए कि उन्होंने कहा अगर कोई भी इशू होगा आपके जूते में तो मैं वापस आपके पैसे कर दूंगा सारे के सारे, ठीक है। सेंड देम बैक ही सेड I will look at them. Send them back. Narrator को बोला shoemaker ने और मैं उसका कुछ देखता हूँ क्या उसमें issue है. I will look at them. मैं उनको देखता हूँ. Some boots. कुछ boots. He continued slowly. धीरे धीरे वो बोलते गए आगे. Are bad from birth. वो bad है. वो खराब हो जाते हैं जिस दिन से वो बनते हैं उसी दिन. If I can do nudging. With them, I take them off your bill. Now, Mr. Gessler is saying, if I can do nothing with the shoes, I will give your money back. Okay? I will try to find what issue is in your boots. But if I will not be able to find, I will return your complete money back to you. Okay? उन्होंने कहा, मैं एक बार try करता हूँ, search करता हूँ, कुछ problem अगर मुझे पकड़ में आती है shoes की, तो ठीक है, otherwise I will return all of your money. Otherwise मैं आपके सारे पैसे आपको वापस कर दूँगा, ठीक है? So absent-mindedly here means lost in thought. मतलब कुछ सोचते-सोचते आप चलते जा रहे हो, ठीक है। समटाइम्स वॉट हैपन्स बेटा, हम लोग गाड़ी चला रहे होते हैं तो हमें पता ही नहीं लगता कि हम इस डिस्टेंस पे कितनी देर में आ गए, है ना, बिकॉज एक्चुअली वी आर ड्राइविंग, है ना, फिजिकली हम कहाँ बैठे हैं, कार की सीट पे बैठे हैं, हम ड्राइव कर रहे हैं, लेकिन हमें ये नहीं पता कि जिस जगह से हम चले थे वहाँ से जिस जगह पे हम पहुंचे हैं वो कैसे पहुंच गए, हमें तो कुछ रास्ते की चीज़ें ही याद नहीं है, है ना, दैट इज़ वॉट एब्सेंट माइंडेड इज, आप कुछ और सोच रहे हो, है ना, यू आर थिंकिंग समथिंग एल्स एंड यू आर डूइंग समथिंग एल्स, ऑल राइट, दैट इज़ कॉल्ड एब्सेंट माइंडेड, ठीक है, थॉट्स आपके कुछ और हैं, काम आप कुछ और कर रहे हो, ठीक है, दैट इज़ कॉल्ड एब्सेंट माइंडेड, मीन्स लॉस्ट इन थॉट्स। देन अनदर इज पेनिट्रेटिंग, पेनिट्रेटिंग मीन्स मतलब हम किसी चीज़ को पेनिट्रेट मतलब उसमें घुस जाना, ठीक है, किसी चीज़ के अंदर बिल्कुल पेनिट्रेट हो जाना, घुस जाना, दैट इज़ कॉल्ड पेनिट्रेटिंग, एबल टू मेक अ वे थ्रू और इनटू समथिंग, ठीक है, किसी चीज़ के अंदर रास्ता बनाना या उसके अंदर घुस जाना, दैट इज़ कॉल्ड पेनिट्रेटिंग। सॉरो मीन्स फीलिंग वेरी बैड, फील और डिस्प्ले डीप डिस्ट्रेस, ठीक है, बहुत ही बुरा फील करना, दैट इज कॉल्ड सॉरो। नेक्स्ट इज कंटेम्प्ट, व्हाट डू यू मीन बाय द वर्ड कंटेम्प्ट बेटा, इट मीन्स द फीलिंग दैट अ पर्सन और अ थिंग इज वर्थलेस। कंटेम्प्ट का मतलब होता है कि कोई चीज़ एवं है, मतलब काम की नहीं है आपके, है ना, बिल्कुल वर्थलेस है, किसी चीज़ को आप वैल्यू नहीं करो, दैट इज कॉल्ड कंटेम्प्ट, उसको आप बिल्कुल ऐसी दृष्टि से देख रहे हो कि अरे ये तो बहुत ही मेरे लायक तो नहीं है, है ना, दैट इज कॉल्ड कंटेम्प्ट। नाउ डोज आर नॉट माय बूट्स,
those are not my boots. ठीक है, दिस इज अगेन द जर्मन एक्सेंट इंग्लिश. दोज आर नॉट माय बूट्स मींस दोज आर नॉट माय बूट्स, ये मेरे बूट्स नहीं हैं. नाउ सी दैट वाज अ इंसिडेंट व्हिच वी रेड जस्ट बिफोर एंड नाउ वी आर रीडिंग समथिंग अनदर व्हिच द नरेटर इज टेलिंग. समथिंग वियर्ड हैपेंड व्हेन ही विजिटेड दैट शॉप. व्हाट वाज दैट? वंस, एक बार, वंस ओनली, सिर्फ एक बार ही, उसके बाद कभी नहीं. I went absent-mindedly into his shop in a pair of boots bought in an emergency at some large firm. Now the narrator is saying that only once, sirf ek bar hi aisa hua hai, I went into the shop and I was wearing some shoes which I did not buy from that particular shop of Mr. Gessler, but I bought it from some firm. उन्होंने किसी और शॉप से वो शूज खरीदे थे बहुत ही जल्दबाजी में. ठीक है, तो अचानक से उनको ध्यान ही नहीं रहा, वो कुछ सोचते सोचते और मिस्टर गेसलर की शॉप में एंटर कर गए. ही एंटर्ड टू द शॉप और इमरजेंसी में खरीदे गए थे वो, बॉट इन एन इमरजेंसी. सी, इमरजेंसी मींस क्विकली उनको चाहिए थे, है कि नहीं? एंड आई हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड दैट क्विकली गेसलर ब्रदर्स कांट गिव द शूज, एटलीस्ट दे नीड 15 डेज टू गिव योर शूज बैक. Yes or no? So the author had to buy shoes in an emergency means immediately unko shoes chahiye the, unko bilkul turant prabhav se shoes chahiye the. To unhone kya kiya, Gessler brothers ki shop pe nahi jaakar aur ek aur dusri shop se unhone shoes khareed liye. ठीक है, और एक दिन कुछ सोचते सोचते, कुछ और ही सोचते सोचते गेसलर ब्रदर की शॉप पे घुस गए वही जूते पहने हुए जो कहीं और से लिए थे उन्होंने, है ना? सो ही मेड अ मिस्टेक. Took my order without showing me any leather. और उनका order लिया Mr. Gessler ने और कोई leather वेदर भी नहीं दिखाया. लगा ना थोड़े से नाराज हैं, है कि नहीं? क्योंकि जब वो last time गए थे तब तो उनको brown, dark brown color का उनको leather दिखाया था, Russian leather boots जब वो बनाने गए थे, है ना? But here he says he did not show any of the piece of leather to me. He just took my order, nothing else. And I could feel his eyes penetrating the inferior covering of my foot. And the narrator could feel that Mr. Gessler was looking at the shoes of the narrator. How? Because he knew that they were not his own shoes. Mr. Gessler had not made them. Hai na? And he was penetrating. The narrator thought that the eyes of Mr. Gessler are penetrating into his shoes. ठीक है, नरेटर को ऐसे लगा कि मिस्टर गेसलर थोड़े से नाराज़ हो गए हैं और उनकी आंखें मेरे जूते का एक्सरे कर रही हैं, स्कैनिंग कर रही हैं, है ना, कि क्या पहन के आया है, रद्दी से शूज़ पहन के आया है. इन्फीरियर कवरिंग मतलब थोड़ी हल्की क्वालिटी के. एट लास्ट ही सेड, और वही हुआ जो सोचा भी नहीं था. एट लास्ट मिस्टर गेसलर सेड, दोज आर नॉट माई बूट्स, वो मेरे शूज़ नहीं हैं जो आपने पहने हुए हैं, है कि नहीं? The tone was not one of anger, ना तो वो नाराज थे जिस टोन में उन्होंने ऐसे बोला ना कि ये मेरे शूज नहीं हैं. So that tone was also not of anger. He was not angry at all. That why did you come to my shop wearing some other boots? Okay? Nor of sorrow. Neither he was feeling distressed. Neither he was feeling bad. Okay? It seemed कुछ तो उनको बुरा लग ही रहा होगा obviously, but he did not make it express on his face. Not even of contempt. और ना ही उन्होंने ऐसी दृष्टि से देखा कि ये क्या पहन के आए, फालतू से शूज़ पहन के आए हो. ठीक है, ना तो उन्होंने ऐसे कहा कि वो, मतलब इस तरह से एक्सप्रेशन नहीं आए कि वो गुस्से में हैं या वो परेशान हैं. नीदर उन्होंने ये शो किया कि ये क्या बकवास पहन के आए हो, है ना? दिस वॉज द एक्सप्रेशन. बट देर वॉज इन इट समथिंग क्वाइट दैट फ्रोज द ब्लड. But see, this was what he was afraid of. यही था जिसका उसको डर था. Mr. Gessler को बहुत बुरा लगा, बहुत ही फील हुआ. ठीक है, और there was in it something. उन्होंने ऐसा कुछ एक्सप्रेस नहीं किया, ना अपने वर्ड्स में, ना अपने एक्सप्रेशंस में, but still he could feel the pain or something which was going on in mind of Mr. Gessler. ठीक है, ये नरेटर को फील हो गया एंड इट फ्रोज इज ब्लड, उसका खून जम गया. खून जम गया मतलब कि ऐसे सिचुएशन हो गई कि, मतलब बोलते हैं ना, काटो तो खून नहीं,
एक कहावत बोलते हैं ना बेटा, काटो तो खून नहीं, मतलब कि आप धक से रह जाते हो, अरे यार ये नहीं होना चाहिए था, है कि नहीं, सन्न रह जाते हो आप. सो दिस सिचुएशन केम विद द नरेटर. ही पुट हिज हैंड डाउन एंड प्रेस्ड अ फिंगर ऑन द प्लेस वेयर द लेफ्ट बूट वॉज नॉट क्वाइट कंफर्टेबल. वॉट डिड मिस्टर गेस्लर डू? सी, वो तो एक डॉक्टर थे शूज के. वॉट डिड ही डू? He did not see much, but he just took his finger and he just pressed down one part of the shoes. उन्होंने एक शूज का एक कोना दबाया जो मिस्टर नरेटर ने पहना हुआ था और ऐसे कहा कि यहाँ पे कुछ इश्यू है, ठीक है, यहाँ पे आपको कुछ प्रॉब्लम है. It hurts you there. Those big worms have no self-respect. It means, he said, it hurts you there. आपने जो शूज पहना है वो आपको यहां से काट रहा है, आपको यहां से प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है. हाउ एक्सपर्ट ही वॉज. इट हर्ट्स यू देयर. दोज बिग फर्म्स हैव नो सेल्फ रिस्पेक्ट. ठीक है. नाउ ही केम टू नो दैट दीज शूज आर नॉट हिज ओन एंड द पर्सन हैज बॉट इट फ्रॉम सम अदर फर्म्स. नाउ ही इज कंप्लेनिंग अबाउट दैट फर्म्स. वो उन फर्म्स के लिए क्या कर रहे हैं? कंप्लेन कर रहे हैं. बिटरली, बिटरली मीन्स इन एन एंग्री, हर्ट और resentful way, ठीक है, बहुत ही मतलब resentful मतलब एक्सेप्टेंस जिसमें नहीं होती है और गुस्से में थोड़ा सा इस तरह से उन्होंने व्यवहार किया. hardships, severe sufferings, जो आप बहुत पेन लेते हैं हार्ड वर्क करते टाइम, बहुत मुश्किलों का जो सामना करते हैं फिजिकली और मेंटली, दैट इज कॉल्ड hardships, ठीक है. इट अर्ड्स यू देयर. फटाफट उन्होंने उस शूज़ पे उंगली लगा के कहा ये आपको यहाँ हर्ट कर रहा है, शूज़ कर रहा है या नहीं कर रहा. ही सेड डोज बिग वर्म्स हैव नो सेल्फ रिस्पेक्ट. डोज बिग फर्म्स हैव नो सेल्फ रिस्पेक्ट. जो बड़ी बड़ी फर्म्स हैं जो शूज़ बना रही हैं उनमें कोई सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं है, वो बिल्कुल ऐसे ही काम करती हैं बिना सेल्फ रिस्पेक्ट के, ठीक है. सो ही इज़ कंप्लेनिंग अबाउट दोज फर्म्स. ही इज़ नॉट हैप्पी विद दोज फर्म्स, ठीक है, क्योंकि उन फर्म्स ने उनका काम छीन लिया बेटा, ठीक है. एंड देन एज इफ समथिंग हैड गिवन वे विद इन हिम ही स्पोक लॉन्ग एंड बिटरली. आपको ध्यान है मिस्टर गेस्लर ज़्यादा बात नहीं करते थे. एक बार जब नरेटर गए थे शूज़ के लिए ऑर्डर करने, वो चुपचाप सीढ़ियों से आए और जब उन्होंने कहा मुझे रशियन लेदर बूट्स मिल सकते हैं, बन सकते हैं, तो वो चुपचाप ऊपर चले गए, लेदर का पीस लाके चुपचाप बोले सुंदर है. ज़्यादा बात नहीं करते थे ना. यू रिमेंबर दिस थिंग? मिस्टर गेस्लर वॉज ओनली एंड ओनली लिमिटेड टू हिज ओन वर्क. ही डिड नॉट स्पीक मच. ही डिड नॉट टॉक टू द कस्टमर्स मच, है ना. सो बट हियर टुडे ही वॉज स्पीकिंग, ही वॉज टॉकिंग टू द नरेटर. वो उनके मन की जो बातें थी आज वो निकल निकल के बाहर आ रही थी, ठीक है. और वो थोड़े परेशान भी थे, बिटर वे में, थोड़ा सा गुस्सा भी था, थोड़ा सा उनमें एंगर भी था उनकी बातों में. एंड ही वॉज कंप्लेनिंग फॉर द फर्म्स, ठीक है. और कुछ ऐसा हुआ जिसकी वजह से वो वहाँ पे बोलने लगे. ही स्पोक लॉन्ग. वो काफ़ी लंबी देर तक बात करने लग गए. जो मिस्टर गेस्लर ज़्यादा नहीं बोलते थे, ही स्टार्टेड स्पीकिंग फॉर अ लॉन्ग टाइम विद द नरेटर. इट वॉज द ओनली टाइम आई एवर हर्ड हिम डिस्कस द कंडीशंस एंड हार्डशिप्स ऑफ हिज ट्रेड. नाउ द नरेटर इज सेइंग दैट दिस इज द ओनली वेरी फर्स्ट टाइम मिस्टर गेस्लर इज टॉकिंग अबाउट हिज हार्डशिप्स. मिस्टर गेस्लर आज पहली बार अपने काम के लिए बोल रहे हैं, आज पहली बार अपने हार्ड वर्क के लिए, अपनी सफरिंग्स के लिए, अपनी पीड़ाओं के लिए और जो कंपटीशन मार्केट में आ गया है उनके अगेंस्ट, उसके लिए वो बोल रहे हैं आज पहली बार. आज तक उन्होंने कभी भी अपने काम की कोई चर्चा ही नहीं की, चुपचाप अपना जूता बनाते थे और दे देते थे कस्टमर्स को, ठीक है. सो दिस वॉज समथिंग वॉज गोइंग ऑन इन हिज माइंड and heart as well. He was not happy with what all is going on because he was a very loyal person towards his work. He used to work very hard to prepare the shoes, but the big firms, they have already snatched their work. Snatched their work means beta unhone kya kiya, badi badi jo industries hain, firms hain, unhone unka kaam hi chheen liya. How? Because they are preparing so many shoes at a time, all right, and people are not able to have so much of time to give to the shoemakers.
लोगों के पास ज़्यादा टाइम नहीं होता कि आप 15-15, 20-20 दिन वेट करो शूज़ के पैर के लिए, और वो थोड़े चीप भी होते थे. जो लार्ज स्केल में बनते हैं, लार्ज क्वांटिटी में जो प्रोडक्ट्स बनते हैं, दे आर चीप एज वेल. ओके, एंड दिस शूज़ वर अ बिट एक्सपेंसिव. ठीक है, सो दे वर ऑलरेडी फेसिंग दिस प्रॉब्लम एंड दे डिस्कस्ड विद द नरेटर टुडे. आज उन्होंने नरेटर के साथ ये सारी बातें शेयर की. उनको बहुत ही बुरी लग रही थी ये चीज़ जो भी मार्केट में हो रहा था, एंड ही वॉज नॉट एट ऑल हैप्पी बिकॉज क्वालिटी वॉज रिप्लेस्ड बाय क्वांटिटी इन द मार्केट टुडे, एंड दे वर नॉट गेटिंग ऑर्डर्स फॉर देयर शूज़, दे वर नॉट गेटिंग द मनी टू पे रेंट फॉर देयर शॉप, दे वर नॉट गेटिंग मनी टू बाय लेदर्स, दे वर नॉट गेटिंग मनी टू हैव देयर फूड. सो यू कैन से दैट दे वर स्ट्रगलिंग विद देयर जॉब, they were struggling with their work and they were trying to find out a way to survive in that situation. वो लोग क्या कर रहे थे बेटा, वो उस तरह की जो कंडीशन थी अब जो आ गई थी उन लोगों की, उसमें वो सर्वाइव करने के लिए, उसमें वो रहने के लिए ही स्ट्रगल कर रहे थे. बहुत ही परेशानियों का सामना कर रहे थे क्योंकि उनको ऑर्डर्स भी नहीं मिल रहे थे अब शूज़ के इतने ऑर्डर्स जितने पहले मिलते थे. ठीक है, नो डाउट ही यूज़ टू गिव क्वालिटी, लेकिन आजकल लोगों की मेंटालिटी चेंज हो गई थी एंड दे वर नॉट मूविंग टुवर्ड्स द क्वालिटी, इंस्टेड दे वॉन्टेड द शूज़ एट देयर ओन डिमांड. जब चाहिए तभी खरीदने वाली सिचुएशन थी. तो इस तरह से उन्होंने क्या किया, मिस्टर गेसलर और ऑल अदर शॉपकीपर्स हु वर मेकिंग प्रोडक्ट्स विद देयर ओन हैंड्स, दे वर नेगेटिवली इफेक्टेड विद द फर्म्स एंड इंडस्ट्रियलाइजेशन इन द वर्ल्ड. तो ये चीज़ आज हमने डिस्कस की एंड इट वॉज अ बिट टचिंग. लगता है ना आपको, मिस्टर गेसलर जो कितने डिवोटेड शू मेकर थे, उनके साथ ये सब बहुत ही फील हो रहा है ना. इंडस्ट्रियलिस्ट तो क्या होते हैं, अपने घर में बैठते हैं आराम से, इंडस्ट्रीज बनाती हैं, मशीन्स बनाती हैं, प्रोडक्ट्स सेल आउट होती हैं, प्रॉफिट किसके, इंडस्ट्रियलिस्ट के पॉकेट में. उसको ये पता ही नहीं कि उस प्रोडक्ट में कोई फीलिंग है या नहीं है. ही इज़ ओनली मटीरियलिस्टिक कम्प्लीटली. ओके, ही हैज़ नथिंग टू डू विद व्हाट, इमोशंस. जो प्रोडक्ट मिस्टर गेसलर बनाते थे, जो प्रोडक्ट मिस्टर गेसलर बनाते थे, उसमें जो फीलिंग्स, इमोशंस और हार्ड वर्क, लॉयल्टी, इस तरह की जो चीज़ें थी, वो मार्केट के प्रोडक्ट में नहीं थी. लेकिन अब धीरे धीरे उनकी वैल्यू कम हो रही थी एंड ही वॉज फेसिंग हार्ड प्रॉब्लम्स देयर. ओके, एंड ही वॉज स्ट्रगलिंग टू सर्वाइव इन दैट सिचुएशन. मिस्टर गेसलर सर्वाइव करने के लिए ही वहाँ पे परेशान हो रहे थे. ठीक है, सो दिस इज ऑल वी रेड इन दिस पार्ट ऑफ द चैप्टर. I hope you all understood. We will read what will happen in the next part. Until then, everyone keep studying. Have a great day, beta.